तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आई होप सब बढ़िया होंगे। तो यार आज हमने थोड़ी अपनी बाइक की सर्विस करवाई है, और सर्विस करवाई है बाहर से, ना कि शोरूम से, क्योंकि मैं शोरूम जा के गया हूँ थक, वो नहीं सुनते बिल्कुल भी भाई। और दूसरा, आज हमने इसमें लगवाया है पावर, यानी ये हमने इसमें डलवाया है पावर का ऑयल। तो उन्होंने कहा उससे बढ़ेगा थोड़ा सा आपका माइलेज भी, और जो हमारे इंजन की लाइफ लाइन है वो भी। तो अभी वही चेक करेंगे कि माइलेज बढ़ेगा या इंजन की लाइफ लाइन। चलो वैसे महसूस, सच बताऊँ तो ऐसा लग रहा है, महसूस तो हो रहा है कि हाँ पावर में कुछ इजाफा हुआ है। आई मीन बढ़ा है पावर, थोड़ा सा लग रहा है, पर एक नॉर्मल सा है। जो चलाने वाला वो जानता है चीज़ों को। बाकी पता नहीं मेरा वहम है या सच में। जादूगर, ऐसा जादू कर, मुझको तू काबू कर। जादूगर, ऐसा जादू कर। ओ जो पुलिस वाले थे की टांग, यार भाई साहब, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ये क्या फिल्म हो गई। अंदर से कांप गया मैं तो।